जय श्री कृष्णा। आज हम एक ऐसी गोली बनाएंगे जो कि खांसी में तुरंत राहत देती है। सर्दियों में तो खास तौर से खांसी अगर हो जाए तो वो जल्दी से ठीक नहीं होती। तो आज हम उसी के लिए ये गोलियां बनाएंगे। उसके लिए हमें क्या क्या चाहिएगा? उसके लिए हमें सोंठ का चूर्ण लिया है हमने 15 ग्राम। 15 ग्राम ही हमने मुलट्ठी का चूर्ण लिया है और उससे आधी हमने हींग ली है। इन तीनों को हम शहद के साथ मिला लेंगे। आटे की तरह इनको मिक्स कर लेंगे, मिला के शहद से गीला करके इनकी गोलियां बना लेंगे। तो हम इन सब चीज़ों को एक बाउल में डालेंगे और इनको शहद के साथ आटे की तरह इसको गूंथ लेंगे। शहद हम इसके अंदर थोड़ा थोड़ा डालेंगे। अगर हम ज़्यादा शहद एक साथ डाल देंगे तो अगर ये ज़्यादा गिल्ली हो जाएंगी तो गोली बननी मुश्किल हो जाएंगी। हम इसमें एक बार 2 चम्मच शहद डालेंगे। उसके बाद हमें जितना शहद चाहिए होगा हम उतना और मिला लेंगे। अब हम इसको मिला लेंगे अच्छे से। हमारी ये गोलियाँ उस 2 चम्मच शहद में ही बनने के लायक जैसे होता है वैसा इसका पेस्ट बन गया है। हमने जो 2 चम्मच शहद डाला था वो ही काफ़ी है। अब हम इनकी छोटी छोटी गोलियां बना लेंगे हाथ से। चाहे तो हम इससे भी छोटी छोटी गोली बना सकते हैं थोड़ी। इसी तरह से हम इसकी सारे घोल की हम गोलियां बना लेंगे छोटी छोटी। ये देखिए हमने ऐसे इनके छोटे छोटे टुकड़े कर लिए हैं और अब हम इनको ऐसे गोल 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 गोलियां बना लेंगे। जल्दी जल्दी से बन जाएंगी गोलियां हमारी। आप इन गोलियों का साइज़ छोटा बड़ा जैसा आपको अच्छा लगे, इससे छोटा भी कर सकते हैं और इससे बड़े की तो आवश्यकता भी नहीं है। आप एक दिन में 3 से 4 गोली खा सकते हैं। ये हमने सारी गोलियां बना ली हैं छोटी छोटी। कोई छोटे साइज़ की है, कोई थोड़े बड़े साइज़ की है। वैसे तो हमने एक से साइज़ की बनाने की कोशिश की है। अगर आपको खांसी ज़्यादा है तो आप दिन में 3-4 बार गोली ये खा सकते हैं। एक बार रात को सोने से थोड़े समय पहले आप अपने मुंह में ज़रूर रख के सोएं। रात भर आपको खांसी नहीं आएगी। और ये खांसी के लिए जो मैंने गोलियां बनाई हैं हींग में सौंठ और मुलट्ठी को मिला के, अगर इसका वीडियो और इसकी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट ज़रूर डालिएगा कि ये गोली आपको कैसी लगी। धन्यवाद।